एक आजू गड्डी देख रही गड्डी आ रही ए गड्डी देख लो सकरा। ओ बढ़ गया, इसका लाइट टूट गई। अरे चल जल्दी, लाइट टूट गई। फिर मुझे यहाँ रहने दो, था ले लूंगा। टार्जन कहां गई गड्डी? गड्डी वहीं आई है। बड्डे बड्डे तुमने ये गड्डी क्यों ले लिया? दादी जी बिल्ले के पास ले जाइए, उन्होंने कहा बिल्ला। ए बिल्ला बता दे सर। क्या बिल्ला? आई डोंट नो। ये भी कवर लगे। बिल्ले वर्सेस इन्होंने तो चोट गिर गया है। ओ या चोट किया ये ताई देखो जल्दी। दम आयो क्या दो रहते हो? ओ भाई साहब बेटे ये रिमोट घास का ओ भाई साहब इधर का रिमोट चला के काटना। अच्छा फटे तो भाग गया तो बहुत है। बैक कर जा गई पीछे न कर, आगे न कर। हां जी ये भाग रही बहुत है। जल्दी कर, कपड़े चेंज, ऑफ रोड चलना फिर। अरे कहाँ कपड़े तो बस ये ठीक है। यार एंड दोस्तों ये देखिए, बैक करो, बैक बैक। अम्मा जी गाड़ी चला रहे हैं, इसको ऊपर करना फिर बैक आ जाएगी। ओहो ओह, तोड़ डाली गाड़ी हमारी। जूते तो गंदे पड़े।
अम्मा पर दे देता है जल्दी। मोड़ दो चटरा जा कर दी पर कर दे यार पेपर यार उसने निकला ना यो करिए यार मैं तो बटन ना भाता भंजा आनी हो दोड़े अम्मा बटन ले लो इन्हें छोड़ दो अम्मा नीचे देखिए गाइस सलविया के साथ में यहाँ पर जुगाड़ बना रहे हैं। ये टायर में तार लगा दी जिससे ज़्यादा पावर खींचेगी गाड़ी। ये टेक्निकल है। ये देखिए बाकी आपने हमारी गाड़ी तो देखी थी, ये इसका रिमोट था। ट्यूबलेस टायर है इसके, तो आप जितनी अच्छी गाड़ी